यही है वो बंडल गाइस। तो आपको हम लोग वर्ल्ड पर भी आकर दिखाते हैं गाइस। देख लीजिए गाइस, ये है वो असली बंडल, ठीक है गाइस। तो गाइस आप लोग भी ये बंडल निकाल लो गाइस। ये रंग बिरंगोली का बंडल गाइस, ऐसे आते हैं इवेंट में आते, आप लोग सेलिब्रेट दिवाली पर आते गाइस। ये जो है ये फ्री में क्यों वाले मिल रहा था, इसमें आते ही आपका देख लीजिए गाइस आप लोग। तो गाइस आप सभी को ये तो दिख ही रहा होगा, यहाँ ये रंग दे रंगोली यहाँ पर लिखा है। ये इस पर आप लोग इस तरह क्लिक एंटर नाउ लिखा है, इसमें एंटर करेंगे गाइस आप लोग। और गाइस ये देखिए ये रंगोली है। गाइस आप लोग को रंगोली बना कर देखिए गाइस, मैंने जैसे कि रंगोली बनाया, अच्छी से रंगोली, मैंने कोई भी रंगोली बना सकती, मैंने रंगोली बनाई। तो गाइस देखिए मेरे क्लैम ढोगे गाइस, मैंने क्लैम किया है ये। तो गाइस आप लोग भी क्लैम कर लो गाइस, फ्री में मिल रहा है। तो गाइस सब लोग जाओ क्लैम कर लो गाइस। वैसे तो ये बंडल बहुत ठीक लग रहा है गाइस। तो गाइस आज हमने एके फ्लेम ड्रैगो गाइस निकाला गाइस, नया मैप्स किया गाइस आज हमने। तो गाइस इसका देखते हैं गाइस, रेट ऑफ फायर रिलोड से गाइस देखते हैं क्या ये कमाल करता है, देखते हैं गाइस। निकाल लिया तो एके फ्लेम ड्रैगो, तो देखते हैं गाइस। तो गाइस आप लोग भी जल्दी जल्दी ये बंडल निकाल दो गाइस, बहुत बहुत रेयर बंडल है गाइस। तो गाइस हमें इसका देखना था, तो गाइस हम लेते हैं सबसे पहले डबल एक लेते हैं गाइस, क्योंकि हम देखना है कि क्या कमाल कर पाता है गाइस, ठीक है गाइस। तो गाइस हमें पता है हम ही मरेंगे, क्योंकि उसके बाद शॉर्ट रेंज की गन होगी, तो गाइस हम ही मरेंगे, ये तो आपको पता ही है गाइस। तो गाइस यूएमपी है गाइस, सब भी हम ही मरेंगे गाइस। पर गाइस देखने में एकदम ओपी लग रहा है गाइस, ओपी गाइस। सभी लोग लिख दो गाइस 80 गेमर ओपी गाइस, चैट पर लिख दो गाइस सभी लोग 80 गेमर ओपी, ठीक है गाइस। तो गाइस एक ही चैलेंज करते हैं आज, हमने नया निकाल तो इसी का चैलेंज करते हैं गाइस, एक ही मैक्स गाइस। तो ये बंडल सभी लोग निकालना गाइस, देखो सेक्सी कितना लग रहा है। तो गाइस देख सकते हैं गाइस क्या मारा है गाइस, क्या मारा है गाइस, क्या मारा है गाइस, क्या ओपी मारा है गाइस, बहुत ज्यादा ही ओपी मारा। तो गाइस हम लेते हैं यहाँ पे एक वेक्टर लेते हैं गाइस, एक वेक्टर से एक वेक्टर का कमाल से दिखाते हैं गाइस। एक ही तो गाइस देखिए गाइस ओपी गाइस, बहुत सेक्सी है। अरे भाई मेरे पास स्काइलर है भाई, मेरे से क्या तुम टक्कर ले पाओगे ब्रो। अपने बराबर से बंदे से तो टक्कर लिया करो ब्रो। तो गाइस ये देखिए ये फुल कोशिश में है कि कब हमें मार सके, पर गाइस इसका कोशिश नाकाम। बक बेटे अबे इमोट दिखाता है अबे। तो गाइस यहीं पर वो उसने इमोट दिखा दिया, तो हम उसे छोड़ नहीं सकते गाइस, मैक्स ऑन लेते हैं। तो गाइस आजा तू आजा। गाइस देखिए हमने तो एक गोली से मारा, ठीक है ब्रो। तू तो गया बेटे, देखिए गाइस मैंने बोला था ये गया अब। तो गाइस इसी बात पे ओपी लिख दो गाइस, ओपी सभी लोग लिख दो गाइस, मैंने इतना सब इस वीडियो में आप सभी को बताया।